गन गन की बिल्कुल आवाज़ आती है यार। रात में तो बंदा बिल्कुल डर जाएगा, कितना भी हष्ट पुष्ट बंदा हो, कितना भी अपने आप को लगाता है, पर यहाँ पे रात में आएगा तो बंदा डर ही जाएगा। सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। अब मेरे पीछे देख सकते हैं खूबसूरत बहती हुई नदी। आज दोस्तों मैं आप लोगों को बहुत ही भौकाली वीडियो बनाकर दिखाने वाला हूँ। ये दोस्तों नदी के पुल पर आप देख सकते हैं हमारी गाड़ी खड़ी है। ये नदी का पुल है, ऊपर से भी एक ट्रक जा रहा है। ये रीवा डिस्ट्रिक्ट का पुल है दोस्तों। ये रास्ता बिल्कुल जो है रीवा को चला जाता है, एमपी में पड़ता है रीवा। और ऊपर मेरी गाड़ी आप देख सकते हैं खड़ी है। वो उधर एक जो है मेरे साथ का जो भाई था, आपको जूम करके दिखाता हूँ, वो भी वहीं पे है। बिरन कैसे हो? हाथ हिला रहा है, वो देखो, दिखा आपको दोस्तों। कैमरे की क्वालिटी में एकदम क्लियर तो नहीं दिख रहा है, लेकिन ऊपर से फिर भी थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा कि हाथ हिला रहा है। और चारों तरफ दोस्तों जंगल ही जंगल, बड़ा खतरनाक है दोस्तों। फिलहाल फिर भी दिखाने के लिए आपको झरने का पानी, और आराम आराम से मैं जाने की कोशिश करता हूँ। अरे कहीं मोबाइल न गिर जाए यार। ये पानी दोस्तों आप देख सकते हैं कितना प्यारा बह रहा है, कितना सुंदर नज़ारा। ये पुल के नीचे का कुछ ऐसा नज़ारा है। और इधर देख सकते हैं ये मैं सरिया पकड़े खड़ा हुआ हूँ बड़ी गंभीरता के साथ। तो मैं पुल से नीचे उतर के आ गया हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे बैग वगैरह, किसी के कपड़े वगैरह पड़े हैं। नदी है, हो सकता है यार डेड बॉडी वगैरह यहाँ पे लोग पैरा देते हैं, हो सकता है उसी के कपड़े वगैरह हो, किसी लाश वाश के। ये दोस्तों आ गए हम नदी के पास। देखो कितना सुंदर पानी है यहाँ पे, तेजदार झरनों के साथ। और ऊपर ये मेरा भाई खड़ा है बीरेन, जो गाड़ी पे अभी दिख रहा था आपको। हाथ ये देखो हाथ हिला रहा है, क्या चाहिए। और यहाँ भाई पानी की आवाज़ सुन सकते हैं आप, कितनी गड़गड़ाहट के साथ हो रही है। और मेरी भी आवाज़, बहुत ही भाई डर लग रहा है मुझे। आप देख सकते हैं मैं पुल के नीचे हूँ बिल्कुल। ये ऊपर पुल है, ये देख सकते हैं आप, और बिल्कुल नीचे हूँ। मेरे पीछे आप देख सकते हैं ये पूरा भर जाता है भाई बारिश में, बिल्कुल ऊपर तक। और भाई बहुत डर लग रहा है। झरने की आवाज़ तो आप सुन ही रहे होंगे। ये पीछे का कुछ ऐसा व्यूज है, शायद क्लियर आपको नहीं दिख रहा होगा। कितना सुंदर नज़ारा लग रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं। इसके वहाँ तक कितनी लंबी लाइन है, पूरा पानी ही पानी बह रहा है, हर तरफ पानी पड़ रहा है। और नीचे चले जाओ ना, बिल्कुल गन गन की बिल्कुल आवाज़ आती है यार। रात में तो बंदा बिल्कुल डर जाएगा, कितना भी हष्ट पुष्ट बंदा हो, कितना भी अपने आप को लगाता है, पर यहाँ पे रात में आएगा तो बंदा डर ही जाएगा। ये पीछे भी देख सकते हैं, यही नदी है। ये क्लियर नहीं दिख रही होगी शायद आपको, हाँ दिख रही, हल्का हल्का क्लियर दिख रही होगी आपको। ये नदी है, और वहाँ से तो लग रहा है बिल्कुल सिंपल, लेकिन भाई यहाँ नीचे आकर भाई बहुत ही डर लग रहा था। इस बम्बू की वजह से दोस्तों मैं 4 दिन से अभी खाना नहीं खाया हूँ, नमकीन बिस्किट पे जी रहा हूँ। ये मेरी गाड़ी की पूरी लंबाई आप देख सकते हैं, और ये है इतना बड़ा बम्बू। इस बम्बू की वजह से दोस्तों मैं 4 दिन से कुछ सही से खा पी नहीं पा रहा हूँ। ये ऐसा बम्बू घुस गया है मेरी गाड़ी में कि इस बम्बू को निकालना मुझे संभव नहीं, बहुत ही असंभव है। तो दोस्तों प्लीज़, मेरी गाड़ी में बम्बू घुस गया है, लेकिन मैं 4 दिन से दिक्कत